पाट दो रानी चीटी एक था जंगल उसमें एक घमंडी शेर रहता था शेर को अपने बल पर बहुत घमंड था वह सभी को अपने से छोटा समझता था एक दिन उसने घोशना करवाई कि सभी लोग उसे आकर प्रनाम करें अगले दिन एक एक करके सभी जानवर शेर महराज को प्रनाम करने आए शेर ने इधर उधर देखा और बोला अरे चीटिया नहीं आए अभी तक खरगोश अपनी आदत के अनुसार बोला महराज वे तो हमेशा देर से ही आती है लोम्री बोली जल्दी पहुँचना उनके बसकी बात नहीं है यह सुनकर सभी जानवर हस पड़े शेर लाल पीला हो गया तब तक रानी चीटि अपनी सेना के साथ वहां आ गई शेर बोला कभी तो समय से आया करो हमेशा देर से ही आती हो रानी चीटि बोली महराज रास्ते में बारिश का पानी भरा हुआ था इसलिए हमें आने में थोड़ी सी देर हो गई अब शेर का गुस्सा और बढ़किया उसने आव देखा नाताफ बोला एक तो देर से आती हो उपर से मेरे सामने जवाब देती हो चुप हो जाओ वरना अभी जान से मार डालूँगा रानी चीटि यह सब देखकर परिशान हो गई वह सोचने लगी कि क्या करे तब ही उसे एक उपाय सुचा वह तुरंत अपने मित्र कंखजूरे के पास गई और धीरे से उसके कान में जाकर कुछ कहा दोनों ने एक योशना बनाई और मंद मंद मुस्कुराने लगे उधर शेर भोजन करके विश्राम करने लगा कुछी देर में उसे नींद आ गई कंखजूरा चुप के से शेर के कान में घुस गया उसने शेर के कान में जोर से काटा अब तो शेर परिशान हो गया और दर्द से तड़प उठा वह इधर उधर उचलने लगा पर किसी भी तरह दर्द कम नहीं हुआ इतने में जंगल के सभी जानवर भी वहां आ गए शेर के कान का दर्द बढ़ता ही जा रहा था सभी जानवर चुप चाप खड़े थे पर वे शेर की कोई मदद नहीं कर पा रहे थे हाथी बोला महराज मुझे लगता है कि आपके कान में कोई कीड़ा खुस क्या है जिसके कारण आपको कश्ठ हो रहा है आप रानी चीटी को बिलवाईए वही आपकी मदद कर सकती है शेर ने रानी चीटी को संदेश फेजा थोड़ी देर में ही रानी चीटी अपनी सेना के साथ शेर की गुफा में पहुँच गई शेर ने कहा मेरे कान में बहुत तेज दर्द है कृपया मेरी मदद करो रानी चीटी धीरे से मुस्कुराई और शेर के कान पर चड़ गई वहाँ पहुँचकर उसने कनखजूरे को आवाज लगाई धन्यवाद मित्र अब तुम बाहर आ सकते हो रानी चीटी की आवाज सुनकर कनखजूरा जटपट बाहर आ गया उसके बाहर आते ही शेर को दर्द से छुटकारा मिल गया शेर बोला चीटी बेहन मुझे शमा कर दो मेरी समझ में आ गया है कि कभी किसी को छोटा नहीं समझना चाहिए यह देखकर रानी चीटी मुस्कुराती हुई वहाँ से चली गई इस प्रकार एक नन्हे सिकन खजूरे और चीटी ने शेर का घमन चूर चूर कर दिया